अरे दोस्तों, वीकेंड पे क्या प्लान है? अगर सुकून चाहिए तो पावना लेक लोनावाला कैंपिंग पर चलो। मुंबई से बस 60 मिनट्स और पुणे से 34 मिनट्स का सफर। बोनफायर, म्यूजिक, बीबीक्यू, मस्त मस्ती और चिल वाइब्स। बोटिंग, कैकिंग, ट्रैकिंग एडवेंचर का तड़का। सुबह झील किनारे उठने का मजा ही अलग है। तो फिर बैग पैक करो और निकल पड़ो। कैंपिंग सिर्फ 1000 से शुरू। विजिट बुक हॉलिडेज और कॉल और व्हाट्सएप ऑन गिवन नंबर।